हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लकी दी गड्डी। और आज है दोस्तों संडे का दिन और 3 दिन की जो छुट्टी थी हमारी वो जा चुकी है। सारे फेस्टिवल सब खत्म हो चुके हैं। भैया दूज भी हो गया, दिवाली भी हो गई। अब दिमाग थोड़ा सा टेंशन में है क्योंकि 3 दिन पहले सोचा था कि ऑफिस की 4 दिन की छुट्टी, एंजॉय होगा, रेस्ट होगा, सब कुछ होगा, लेकिन 3 दिन कब बीत गया पता ही नहीं चला। तो आज संडे, अब तो टेंशन हो रही है कि कल से फिर से ऑफिस जाना है और अब हो सकता है कि ब्लॉग थोड़े कम हो जाएं। लेकिन मैं पूरा वादा करता हूँ कि अगर आप लोग मेरी वीडियो को सपोर्ट करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, तो मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं ऑफिस के दौरान भी आप लोगों के लिए ऐसी ब्लॉग बनाता रहूँ। तो आज जो है हमारा प्लान बन रहा है दोस्तों गाड़ी देखने जाने का, क्योंकि मेरे बड़े भाई जो हैं वो गाड़ी लेने के मूड से हैं। तो हम देख रहे हैं कि क्रेटा लें कि वेन्यू लें। तो चलते हैं दोस्तों, शोरूम के बाहर ही मिलते हैं। फिर अब पहुँचते हैं, दिखाते हैं आपको कि हम कौन सी गाड़ी लेते हैं। तो हम लोग पहुंच चुके हैं दोस्तों होंडाई के शोरूम में। अब देखते हैं कि हम कौन सी गाड़ी चूज़ करते हैं। तो अभी हम देख रहे हैं दोस्तों क्रेटा और वेन्यू में हमें चॉइस लग रही है कि कौन सी लें। पर क्रेटा पे दिक्कत ये है कि वेटिंग बहुत लंबी है। वेटिंग बहुत ज़्यादा लंबी मिल रही है कि मार्च के आसपास की मिल रही है और हमें इतना वेट नहीं करना। तो अब बुकिंग तो हमने करा रखी है, लेकिन हमें कैंसिल ही करानी है अभी, इसलिए अब कन्फ्यूज़न ये चल रही है कि किया लें कि क्रेटा लें कि वेन्यू लें। चलो देखते हैं। क्रेटा तो देख लिया, समझ तो आ रही है। अभी हम देखने जा रहे हैं दोस्तों वेन्यू का ब्लू कलर। अनफॉर्चुनेटली दोस्तों ब्लू कलर अभी नहीं है यहाँ पर अवेलेबल देखने के लिए। तो अभी हमने क्रेटा देखी, वेन्यू देखी है। अब देखते हैं कि क्या बुकिंग करते हैं। सो फाइनली वी हैव रीच्ड टू अवर हाउस और अब थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं कि कौन सी हमें कार लेनी है। देखते हैं दोस्तों, फिर बताते हैं आपको कि कौन सी गाड़ी लेंगे हम। तो फाइनली फ्रेंड्स, इस ब्लॉग को एंड करने का टाइम आ चुका है। अब रात हो चुकी है तो सोने का टाइम हो चुका है। लेकिन सोने से पहले मैं कुछ बुक्स पढ़ता हूँ। तो अभी मैं पढ़ रहा हूँ जो बुक, उस बुक का नाम, फ्रेंड्स मैंने ये बुक पढ़ना शुरू करी जिसका नाम है हीलिंग विद मेंटल पावर। तो अभी जब मैं ये पढ़ लूँगा तो आप लोगों को बताऊंगा कि इसके अंदर कैसे एस्पेक्ट्स हैं जिसके थ्रू हम अपनी मेंटल पावर्स को हील कर सकते हैं। अगर आपको आज का ब्लॉग अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग के लिए। टिल देन बाय बाय।